इसलिए रोका गया है ताकि आपके अंदर एक ऊर्जा का संचार हो सके, क्योंकि आप भी जानते हो आप सब गंगापुर में इसलिए आए, आपके सपने हैं, आपके सपने पूरे करने आपको, आपके माता पिता के सपने हैं, आपके ऊपर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, एक प्रेशर है। लेकिन मैं आपसे इस मौके पर ये कहना चाहूंगा, प्रेशर हटाओ, क्योंकि प्रेशर के कारण कहीं डिप्रेशन नहीं हो जाए। प्रेशर हटाओ। और मेरा मानना है नौकरी बड़े आराम से लगती है, बहुत आसानी से लगती है। इसका आपको अगर परिणाम देखना हो तो आर्यभट्ट में देखो, आप रोजाना हमारे बच्चे किसी न किसी एग्जाम में हिंदुस्तान में सेलेक्ट हो रहे, रोजाना। जबकि हम पढ़ाते रेलवे गए, लेकिन बच्चा दिल्ली पुलिस में गया, बच्चा एसएससी में गया। आपको ये जानकर हैरानी होगी, एसएससी का ऑल इंडिया सेकंड रैंक बच्चा हमारा ही था। तो मेरा मानना है, आप पहली बात तो रामायण की एक पंक्ति याद कर लो आप, कौन सो काज कठिन जग माही जो नहीं हो तार कौन पाई। कौन सा ऐसा काम है जो हम पे नहीं होगा? होगा। बोलो सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा? होगा। जोर से बोलो, होगा होगा सिलेक्शन तो होगा होगा। क्योंकि अगर आपके अंदर जोश है, जोश रखिए, जोश है नहीं और तीर चला रहे हो तो फिर भाग लेगा नहीं लो। और अगर आपको जोश है और आपको यो खींचा है तो मार जाएगा फिर जब। तो मेरा मानना है आप जोश रखिए। इसी कड़ी में मैं दो भाइयों को जिनका अभी ग्रुप में सिलेक्शन हुआ है, हमारे अच्छे विद्यार्थी थे, आप बड़े सिंसियर थे, नियमित कोचिंग आते थे, कोई बादाम का हलवा नहीं खाया। ऐसा नहीं है बादाम खाने से बुद्धि आएगी। बच्चों ने केवल रेगुलरिटी से पढ़ाई की, उसी का परिणाम है। मैं यहाँ आमंत्रित कर रहा हूँ मिस्टर राजमोहन मीना, जिसने अभी सिकंदराबाद ग्रुप की मैं ज्वाइन किया। मुझे याद है ये हमारा बहुत सिंसियर विद्यार्थी था, कभी क्लास में भी बोला भी नहीं, लेकिन अभी ये इसकी पहली एग्जाम थी और पहली एग्जाम में ही सफलता प्राप्त की है। एक बार पुनः एक फोटो नेक्स्ट आप अच्छी लोगों की